नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हो और आपको इसमें वॉइस को लेके दिक्कत आ रही है कि आपकी वॉइस नहीं आ रही है, यानी आपकी वॉइस जा नहीं रही है, माइक को लेके दिक्कत आ रही है, या किसी की वॉइस नहीं आ रही है, आपको वो भी दिक्कत आ रही है, तो इसको हम ठीक कैसे करें, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको समझाते हैं। तो इसके लिए फ़िलहाल आप सर्वर से बाहर आ जाइए, अगर आपने सर्वर ज्वाइन कर रखा है तो। और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक गोल आइकन मिल जाएगा, इस पर आपको टच करना है और यहाँ पे आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा वॉइस एंड वीडियो, इस पर टच करिए और यहाँ पे आपको मिलेगा इनपुट पे आप टच करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे दो ऑप्शन। तो यहाँ पे आप वॉइस एक्टिविटी पे टच कर दीजिए, सेंसिटिविटी को आप फुल कर दीजिए। तो यहाँ पे हम इसे फुल कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जैसे जैसे हम बोल रहे हैं तो यहाँ पे लाइन बढ़ रही है, यानी ये हमारी आवाज़ सुन रहा है। अगर हम रुक जाएंगे तो ये भी रुक जाएगा। तो आपने देखा अभी ये रुक गया है। यहाँ पे आउटपुट में आपको फुल कर देना है, अगर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ऑटो सेंसिटिविटी आप चालू कर सकते हैं, पर आप इसे फ़िलहाल बंद ही रहने दीजिए। बाकी ऑप्शन आप देख लीजिए, आपके ऐसे होने चाहिए। अगर आप नॉइज़ सप्रेशन को चालू करना चाहते हैं तो आप इसे चालू कर सकते हैं, पर यहाँ पे कुछ चीज़ें बंद हो जाएंगी यहाँ पे, जैसे कि नॉइज़ रिड्यूसन, ये सब चीज़ें बंद हो जाएगी। तो आप ऐसे ही करिए जैसे जैसे मेरी सेटिंग हो रखी है। तो आप इसे ध्यान से देख लीजिए और बैक करिए। इसके अलावा यहाँ पे सर्वर में ज्वाइन होने के बाद, यानी अगर आपका सर्वर चालू है तो यहाँ पे अगर आपका माइक का आइकन ऐसे है तो यानी आपकी आवाज़ नहीं जाएगी। अगर आपकी आवाज़ नहीं जा रही है तो यहाँ पे कोई सर्कल नहीं आएगा, आपके फ़ोटो पे कोई सर्कल दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पे हम इसे चालू करेंगे और यहाँ पे एक सर्कल आ जाएगा, यानी बता देगा कि हमारी वॉइस जा रही है। यहाँ पे अगर आप किसी को इन्वाइट करना चाहते हो तो इन्वाइट का ऑप्शन भी है। अगर आप स्पीकर पर टच करोगे तो यहाँ पर स्पीकर आ जाएगा, वरना फ़ोन ऑप्शन आ जाएगा। तो हम स्पीकर पर करते हैं और स्पीकर से आवाज़ आएगी अब। तो यहाँ पे आप इसकी स्क्रीन शेयर कर सकते हो, वीडियो भी कर सकते हो, वरना आप इसे हेडफोन से बंद कर सकते हो। यहाँ पे हेडफोन की आवाज़ नहीं जाएगी और ना ही आपको आवाज़ आएगी। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और इसके अलावा कुछ सेटिंग्स भी करके देख लीजिए, आपकी दिक्कत यहाँ पे ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पे हम इसे इतना कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं, बैक करते हैं और यहाँ पर हम इसे फिलहाल कट कर देते हैं और देख सकते हैं एक सर्कल आ रहा है। तो ध्यान रखिएगा, आपको जो ये चीज़ है ये आपको इतनी कर देनी है, यानी आधी कर देनी है जहाँ तक आपकी आवाज़ पहुँच रही है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।